वेदांत व्हिडिओ चालू ठेवायचा का रे याच्यामध्ये? तुझा आवाज नाही येत. काय म्यूट. म्हणतो? व्हिडिओ चालू ठेवायचा आहे का? तुझे एडिट आहे ना? अरे मी पीसी ने जॉईन केलाय, मोबाईल ने जॉईन नाही केलाय म्हणून म्हणतोय. हा पण वायफाय आहे का घरी तुझ्या? मोबाईल इंटरनेट आहे का? काय झालं? नेट असेल तर कर चालू व्हिडिओ, नसेल नेट नको करू. अच्छा, हे दोघं कुठे आहेत आता? काय माहित कॉल गेलाय. ठीक आहे. सॉरी. फोन वाजतोय पप्पाचा. मंत्री मंत्री फोन करून करतोय. मंत्री कोण आहे असं काय नाव असेल ते मंत्री नाव असतो. येते असते ना अजून त्याच्यावरच आहे गुगल ड्राईव्ह वरती. वर्ड करते का तो एडिट? काय माहित काय ऍक्टिव्हिटी तर दिसून नाही राहिली, पण तिकडेच येतो ऑनलाईन आहे तिकडे. तिथे मग लिंक पाठव त्याला. त्याने शेअर केलं डॉक्युमेंट ब्लॅक बुक. बघ नोटिफिकेशन आलं असेल तुला. ती लिंक पाठवून दे त्या ग्रुप वरती म्हणजे सर्व जॉईन करते. नेट बंद कर ना 5 मिनिट. अरे विनोद वो ग्रुप में लिंक शेयर कर, मतलब ज्वाइन कर पाएगा हितेश और मैम. अरे वेदांत ऐक ना, अरे ते जे पीपीटी आहे ना ते त्याच्यामध्ये कसे फक्त अलग अलग फीचर्स आणि थोडं त्याच्याबद्दल लिहिलंय, तर ते एक्सप्लेन कसं करणार आपण? करा चालू करा एक्सप्लेन करायला, वाचा तर करी ते. अरे पण तेवढंच दाखवून थोडी ना, मॅम बोलेले काय दाखवलं तुम्ही? तेवढं ते एक्सप्लेन कर, तेवढं खूप होईल. तेवढं तुला एक्सप्लेन करता आलं तरी मला पण सांग रे. शेअर करू क्या? स्क्रीन शेअरिंग चालू करू. कर ना बता दे क्या क्या बोलणं झालं. बहुत कन्फ्युज होईल. वेदांत ऐक ना, एक क्वेश्चन होता, फक्त पीपीटीज दाखवायचे की अजून काहीतरी दाखवा लागेल एक्सप्लेन करायला? डेमो पण दाखवायचं ना. अच्छा डेमो पण दाखवायचं. ठीक आहे, स्टार्ट करून घ्या. तू क्या शेअर किया अभी हितेश ब्लॅक बुक? अभी क्या किया उसमें एडिट? अरे वो रिपोर्ट में वो चैप्टर वो बोली ना हटाया, वो डालना था, रेफरेंस पुट किया, हो ये दोनों चीजें में चेंजेस किया. मैम शुड वी स्टार्ट शेयरिंग स्क्रीन?
या शेयर फुल स्क्रीन पीपीटी ओके If it is visible, please tell me, Tara. Not it. Yes, visible now. Yes, Tara, we can start. Vedant, you start. Is it connecting connectivity issue with me? I am seeing only Vedant. Your screen only, or you are visible for me. Yes. Vinod, can you see the presentation? Yes, sir, I can see. Ma'am, you want to see the PPT or the video recording? No, PPT. Yeah, now it is visible. Okay. So we will. You don't want to start, Tara? No. Continue from last semester where we stopped. We had from the beginning as you present 10 minutes you keep and from the beginning you present. Means I am telling tomorrow's presentation. It is the tomorrow's presentation. Nah? I told you to take it and modify it to bring it to the tomorrow's presentation. It is not in that way now, right now. From here we continued. It was more than 25 slides. So we have reduced it to 20. 20. Okay. From the beginning, then you present because we can let us see where to cut. Means if at all there it is extra, I will tell. This is the first slide or not? Na? After title slide, which is the second slide? Yes. Okay, this is the second slide. Yes, ma'am. No. Okay, you may note down some points. Means you have to put the this proposed task and then the block diagram or major flow chart and then come to this. Okay, two more slides you put in between. So this is the pre-process text you are giving it to your algorithm. No, after removing all the unwanted parts, quotation marks, this is then you can make one slide, what you had covered in last semester, that you make in one slide. Mm. That means your proposed problem statement, total problem statement of the project, and what you had covered in previous semester. Okay. That will bring the third person to this stage, na? So because 6 months back they have seen, the examiner will not remember what is that, but we cannot present whole thing. At least in short you should tell what you have done. One or two slides you take and in short you just tell you what is. Show that in demo also, in the demo actual how it but it then there. In only one slide you present you mention your problem statement and means pre-processing involves what are the steps. Actually, see, we made this clickable. So if you click on this, it takes you to the pre-processing. No, but the thing is, Vedant, they will not have so much time to go into very much depth. Yes. But overall project, how it has been completed, they want to see. When we are doing reviews and all, we will have much each one you can show that or for example only one you can show it is how it is done. Okay, take care. How you have planned you present later, then we will see that may be better, otherwise we will be stuck up. Yeah. So okay. We want to turn this into TF-IDF, turn frequency inverse document frequency matrix. So if the word the is in each parva, we want it to get one number. This is the formula of the matrix.
and what we want, if a number, a word has occurred in all the 18 parvas, it gets a higher number. If it has in only some parvas, then it gets a lower number. If 10 times, then it gets a number of 10. This helps us capture the relevance, but the context is not captured. So after doing that, we see that the word alphabetically arranged, Yuyutsu is 11 times, but A, starting from A, abandon, is 25 times in the Adi Parva. Like this, this is 18 by 65,000 unique words, 18 by 65 matrix. But we can see mostly it is zero is predominant here. So it is called as a sparse matrix. And the format is also is sparse matrix dot. In that format, it is saved. Yeah. Now, yes. Anyone would like to continue from here, Hitesh? So, aap log same order then keep for tomorrow. Actually, Tarang could have explained the first part because his first roll number, but he said he did not want to. Okay. Hitesh, do you want to continue? So, as you can see, there are three blocks on the screen: the retrieve text, process text, and then extract sentences. The very first is retrieving the text, that is nothing but the sentence extractions from the different sources from where we want to fetch the data. I think this should come as a first slide before that pre-processing, na? This slide should processing, we cannot retrieve. Yes, ma'am. No, you told first, see, after the title slide, second slide is pre-processing. This is the center part you are telling, na? So we should take this, make this the second slide? Yes. Okay. I think so. Oh, is it relevant? What yes, we will reorder the slide. See, this is retrieving the text, download and pass a text from web page. Matlab, wherever you are having Mahabharata text or whichever text you are want to, that is the first step. And then pre-process the text. This you have carried out previous semester, is it not? Yes, but sentiment extraction we did, sentence extraction also, ranking we did, yes. Third part we did this same. Two parts we did okay. Last time. So this is the overall task, what you have done. We'll make this is only the second abstract, slide. No, but what the slide is, title is abstract extraction for this? Yes, because we made this later because if we demo we wanted to show, you just enter a number and it summarizes that page. So for extracting the sentiments, we were summarizing an entire page into three sentences. We wanted to show a demo of that if possible. Yeah. So then you keep this as a for time being, you keep this as a second slide. That is before the pre-processing part. Okay, tell Hitesh, you can continue. Two blocks are process text and the extract sentence. Pre-process text is nothing but we are dividing the sentences into different small chunks of words and removing the words which are irrelevant to our necessity. And the third part is extracting the sentence and basically the required data, the required information from the data which we have fed. Which will be requiring to for the analyzing the data. That is nothing but the extract sentences. Vedant, change the slide. Is this the implementation part? Yes, ma'am. Four topics we were able to extract. Okay. So, these are very the topics which get similarity score. We group them into a tuple. See this round bracket starting from here to here. This is one tuple, comma Let separated. Let Vinod explain. Vinod. Okay, sorry. Yes, ma'am. Yeah, you can explain. So here the tuples are there. So in this section we will. So what is tuple and all with the pointer? You have to point, and is it possible in that way to show you and talk? Otherwise, it will. Otherwise, that clarity will not be there. Yes.
You can take control of the screen. I will continue sharing, but if you not want, you can take control of the screen. Yes, ma'am. So here, the as shown the core tuple codes. So basically, the tuples that are used to store multiple items in a single variable. And tuple is one of four built-in data types in Python language and natural language processing that are used to store collections of data. And the other three are list, sets, and dictionary. No, don't go into that depth. That is enough. What is okay, ma'am. So we will tuple hai batana zaruri nahi hai, Vinod. Tuple kya hai batana zaruri nahi hai. Where is the tuple and according to that how you are coming, that you tell. Yeah. Okay, so so here total 4 to 5 tuples are have been used. Here we get to know that the tuples sections have been made, that is for parvas and sections, Brahman and Mahadeva. Then after concluding the 5 tuples, we have to identify the topics in each document. Mm-hmm. And out of the 9 topic models, we looked at the noun document and document means each parva or each one sheet. Whole text. When we ask there who is presenting, that person should answer first. Sorry. When we say others can also tell, then only you. Okay. Tomorrow okay. Also. Vinod, can you tell my query whether you understand whole parva or one page or one document in which you are analyzing? That one document is whether you went by page or parva by parva for this identifying the topics. Here, yes, each document means document refers to what? That is my query. Yes, sir. We have concluded here parva by parva and not by page by page. So then identify the topics in each document means in each document in each parva it is like this. You are telling. Yes, so here in each parva, we have concluded tuple wise, and the first tuple. Is this which parva? Warfare, kin affinity, narration, spirituality. This is for which parva? It is for spirituality parva. No, parva, which parva? Adi parva, Drona parva, so many parvas are there. Which parva you have these topics referred to? These topics. Are you getting my question, Vinod? Yes, ma'am. Yeah. So here we have used the parva. See, identifying the topics in each document, this is the task you are doing, showing in the implementation first stage, is it not? My query is very simple. Here, document refers to what? You are telling document refers to one parva. I am asking, here you have shown as an example, topic zero is warfare. Whether topic zero corresponds to one parva? First query is that. If that is so, that corresponds to which parva? See, please, if you know the answer, you tell. Otherwise, if you don't, if you keep quiet, then it becomes very difficult for us to manage, Vinod. We don't have so much time tomorrow also and even now also. If you haven't worked at all, you tell frankly. Those who have worked, they will tell the answer. Ma'am, we have total 4 parva. Yeah, here total 4 topics we are discussing. The first line. My first topic query is not that. Please understand my query. Whether topic zero warfare refers to which parva? Mahabharata has 18 parvas. Here you have shown 4 parvas. Which one this is referring to? Are you getting my question? Yes, ma'am. Then tell the answer. Ma'am, it is Vaisampanya parva. So in one parva, why 4 topics are there? Or multiple topics can be there in one parva?
whether multiple topics can be there in one parva. It can be multiple topics can be in one parva also. Oh. Okay, go ahead. Okay, if you take so much time for one question, then it is not possible for tomorrow. You have to be very clear, try to understand the question, whatever that is asked, and you should answer quickly. You should not try to recall the things. If you have worked, you should answer. Otherwise, keep quiet and tell that I haven't worked on this part, other person will tell. Yeah, go ahead. So, further, we will have to identify in each documents. And here we have total 9 topic models. And from the first corpus now, and the 4 topics that are we will discuss here are topic 0, that is warfare, then topic 1, keen affinity. No, don't go to that much time is not there with you, Vinod. Ek slide pe tum 2 minutes se zyada nahi ruk sakte. You have total 10 minutes only. Aap log last time bhi bahut liya hai. Agar hua to negative marks hoga is bar. Madam ne clearly mujhe bola hai. Please tell them that they cannot take all presentations time. लास्ट टाइम 1 घंटा लिया है आप लोगों ने, वो नहीं होगा. यस मैम, आप लोग एक एक कमांड एक्सप्लेन नहीं कर सकते हो. ओवरऑल में क्या है, टेस्ट बोलना है वो दिखा के. दैट्स व्हाट आई एम टेलिंग यू. यू पीपल ट्राई टू रीड दैट कमांड, दैट डोंट डू इट. सो टोटल 4 टॉपिक्स हियर वी हैव कंक्लूडेड. सो वेदांत, यू कैन फर्दर. व्हाई एक स्लाइड बोल के तुम आगे जा सकते हो, वेदांत को ऊपर डाल सकते हो. ओनली 1 स्लाइड यू आर हैव, यू विल टेल. नो मैम, आई नो एनी रिव्यू यू हैवंट अटेंडेड, कीप इट इन माइंड. एंड फाइनल प्रेजेंटेशन में तुम्हारा 1 स्लाइड 2 स्लाइड बोल के वेदांत को ऊपर डाल रहे हैं तो मार्क्स नहीं दे सकते हम. मैम, आई एम सेइंग दैट फर्दर. कहां बोला, कहां बोला? ऐसा स्विच ओवर मत करो आप लोग. It is very, very annoying. Actually, start करना एक person को करना है. Total 10 minutes है, तो each of you 2-2 minutes or 3 minutes बीच में जो है 3-3 minutes ले लो, आगे पीछे 2-2 minutes. एक बार ये फिर से तुम नहीं आना चाहिए. This you keep it in mind, all the 4. Tell me the order, वही order में आपको आना है. उधर नहीं पूछना है किसी को, तुम present करेगा, ये ऐसा नहीं चलेगा. You people decide and give me the order. वही order में इतना minutes ऐसा, because it looks very very annoying that there is no teamwork. ऐसा हो जाता है. बीच में every time we have to ask Vedant to manage the things. That is not good. Yes, continue Vinod. Yes, ma'am. So further, here the posture we have. This is the result of what task? The sentiment analysis of Mahabharat. अभी पहले pre-processing हुआ, बाद में क्या आपने दिखाया? Topics दिखाया. Topics का बाद क्या आता है? What is the step next? See, आपका इसमें report में मैंने देखा there are some steps. Is it not? Which is this step I am asking you? Within the changes, next slide. Okay, so here bags of words and bags of n grams are being shown. If that is the final slide, then why that is kept in between? And that is not the final slide. This is word cloud we are plotting, because in the year we can see when they are getting married, those who are getting married are there. So that's why this is there. But next year, when in bag of words and bag of grams, we then are taking. We know why you could not tell all this. मैंने कुछ query बोलेगा तो next slide में जब वो बोलेगा तो कैसे चलेगा? No, ma'am, I was explaining that one. That is the sentiment. कर रहा था. Next slide में जाओ बोल के यहाँ आ गया ना तुम. No, ma'am, that was not visible. The first slide was not actually visible to me. Go to previous slide and then explain. You only explain. Yes, sir. Vedant, go to that previous. हाँ, यही.
this slide yes. only. I want yes, what sir. Is this the slide, operation. So what? Here all the different words and natural language processing words are here showed. So from here the many English letters that are used for natural language processing have been showed in NLP. तक क्यों जा रहे हो विनोद? Which task का output ये है? आपका block diagram में which task के बाद ये आता है? That is my query. Are you getting? Yes, ma'am. आपका block diagram में कितना blocks है? अगर सिंप्लीफाइड ब्लॉक डायग्राम में बोलेगा तो ट्री प्रोसेसिंग एंड देन थ्री ब्लॉक्स था ना उधर थ्री ब्लॉक्स वाज देयर इज इट नॉट विच ब्लॉक का बाद ये मिलता है आपको दैट इज माय क्वेरी कुछ भी स्लाइड दिखा के उसका ऊपर जो है वो पढ़ने गया तो दैट इज नॉट द थिंग फ्रॉम विच स्टेप यू आर गेटिंग दिस दैट यू हैव टू टेल विच स्टेप मैम हियर ओ माय गॉड इट इज ऑलरेडी 10 o'clock ऐसा तुम करेगा तो आई थिंक बेटर तुम्हें लास्ट का कंक्लूडेशन स्लाइड और टाइटल स्लाइड करके छोड़ देना है तुम्हें एक पर्सन को वी मे नॉट बी एबल टू गिव पासिंग मार्क्स आई डोंट नो यू स्टडी प्रॉपरली व्हाट द वे इट हैज टू बी प्रेजेंटेड आई कैन नॉट हेल्प यू विनोद सो कल अगर ऐसा स्टेज में है तो आई विल आस्क वेदांत और हितेश टू टेक अप ऑल द थ्री में काउंट प्रेजेंट करता है वो उनको बोलती हूँ दूसरा जो बोलेंगे नहीं उनको मार्क्स नहीं दे सकते इफ यू कांट एक्सप्लेन व्हाट यू हैव डन दैट इट शोस दैट यू हैवंट डन देन इट विल व्हाट इज योर कंट्रीब्यूशन विनोद व्हाट यू हैव डन मैम वी हैव हेल्प्ड आउट फॉर मेकिंग द कंटेंट एंड इम्प्लीमेंटेशन में क्या है तुम्हारा करने के लिए प्रोजेक्ट वर्क इज फॉर ऑल द फोर टू कडू ना कोई भी रिव्यू में तो तुम्हें रहते कभी भी रिव्यू में आए नहीं तो कैसा पता चलेगा तुम्हें क्या पता है पता नहीं है डायरेक्टली आते हो पूरा प्रेजेंटेशन कर ओके वेदांत प्लीज यू तरंग यू वॉन्ट टू टेक अप Yes, ma'am. I can explain this slide. Yeah. Ma'am, actually, we can see that this is a collection of words, and it is a collection of total the 18 chapters. One more year block, we can see, for example. Whether you heard my question for Vinod, after what step you get this? First pre-processing ka baad mein milta hai ka, aur aapka jo three blocks tha, wo slide mein jao aap. Which I told to put it in the first, after which step you get that? After all the three, all of these three, Tarang, main tumhe puch rahe hun. Yes, ma'am. Ma'am, it is after the second one, this pre-processed text. So, utna time kyun beech mein? After I ask a question, why can't you answer that? I'm sorry, I'm not... So, you are also not clear about it. Ma'am, actually question is samjha tha. Jo tha, wo kya hai? Pre-processing ka baad mein hai, to first slide jo pre-processing ka hai na, uska pehle jao. Uska pehle. Haan. Yaha se apne start kiya ya usse pehle? This is the... nahi, aur pehle. First slide or second? This one? Second. Yes. What is this? This is the output of the pre-processed block, na? Yes, what I have understood is. Then wo slide bhi yaha, uska hi output kaisa ho sakta hai? See, aap log wo trust karo ki hum kuch bhi bolke nikal sakte hai. No, you have to present it properly. का बाद में ये है ना आर यू अंडरस्टैंडिंग दैट आर नॉट यस मैम हाँ तो फिर उसको कैसे बोल सकते हो प्री प्रोसेसिंग का बाद में मिलता है ओके मैम एक्चुअली इट वाज आफ्टर ऑल दिस द ग्राफ एंड द वर्कलोड उसमें भी तुम्हें कंफ्यूजन है प्रोजेक्ट तुमने किया है मैंने किया है हु हैज डन द प्रोजेक्ट मैम वी हैव डन तो फिर कंफ्यूजन क्यों हो सकता है
जो आगे जाके बताओ from where the which step you have got this, you tell me now. Are you getting my question? Yes ma'am, I understood the question. Yeah ma'am, it is actual after all this pre-processing, data cleaning, data tokenization, we have to go ahead for graph and word cloud. So this is the result of the word cloud that corresponds to various words in so a so where is that curve. Block diagram, डेटा क्लीनिंग डेटा, तुमने जो भी स्टेप्स बोला वेयर इज दैट, वो तो इधर है नहीं, वो स्टेप्स किधर है मैम? वो पहले सेंटिमेंटल में आ गया था, ये उसका आगे का स्टेप है आफ्टर दैट। हां वो एक स्लाइड उधर बीच में आना चाहिए फिर। हां यस मैम, दैट स्लाइड इज मिसिंग। हम मिसिंग नहीं है, आपको डालना है बाद में, नो डाउन। यस मैम, वी विल डू दैट। हां ओके, सो दिस इज द रिजल्ट ऑफ लास्ट, मैम इट इज अ वर्ड क्लाउड फॉर ईच ऑफ द 18 पर्वस। ओके, वो वर्ड क्लाउड कहाँ आता है? वो ब्लॉक डायग्राम आपका मतलब आफ्टर विच स्टेप्स, ग्रॉस में, बहुत डिटेल में नहीं, ग्रॉस में वो एक छोटा सा एक स्लाइड इसका पहला आना चाहिए। ओके यस मैम, वी विल पुट दैट। इसका प्रीवियस स्लाइड दिखाओ, एक मिनट, इसका प्रीवियस स्लाइड। ओके, ए प्री प्रोसेसिंग का बाद में वो पहले था, उसका बाद में क्या है? ऐसा स्टेप्स आप दिखाके ये दिखाना है आपका इंप्लीमेंटेशन का। आर यू गेटिंग? यस सी द वर्ड एरो इज 1% 1.7% ऑफ द टोटल कॉर्पस। सो बट हियर वी कैन सी वेयर वी कैन सी एरोस, हियर वी कैन नॉट सी एरोस बिकॉज़ पर परवा इट इज नॉट दैट सिग्निफिकेंट, बट इन टोटल व्हेन वी टेक द 18 परवास टुगेदर the word arrow suddenly has more significance overall, but in one parva it is Vedant, I am not getting your spelling. Yes, so the you asked what is the relation with this, so this is bag of words approach. The order of words sentences does not matter, but now when sentiment analysis we cannot just stop there, we have to take two consecutive words, adjacent words at a time. Yeah, so yeah, continuing with the bag of n-grams. ओके ठीक है, सो फॉर गूगल मैक्सिमम इवन गूगल स्टोर्स इन द मेमोरी ओनली 7 कंसेक्यूटिव वर्ड्स फॉर गिविंग द सर्चेस, सो वी आर ओनली नॉट 7 ग्राम्स बट ओनली 2 ग्राम्स वी आर टेकिंग इन अ बैग ऑफ वर्ड्स। यू थिंक दैट यू पुट ऑल द वर्ड्स इन अ बैग एंड यू पिक आउट रैंडम वर्ड एंड हाउ मेनी टाइम्स दैट वर्ड कम्स रैंडमली, दैट इज इट्स मोर इम्पॉर्टेंट, इट्स फ्रीक्वेंसी इज मोर इम्पॉर्टेंट, but in bag of words its order is more important, so that's why the text, if you can see any model, so the frequency when it is important in bag of words, but it disregards the order. So now we are going towards the n-grams, which gives a weightage to the order of the words also. So Hitesh, you are only remaining, would you like to take it? Means here, if you click the ये डेमो में जाता है क्या यहाँ से? Yes ma'am, we downloaded the PDF, so the demo is not working. In the online version, it was working. Okay. So this is the PDF of the PPT. Okay. So the links got disabled. Yeah, this is okay. Only thing is that छोटा सा वो block diagram या कुछ बीच में आना आ सकते हैं तो डाल दो. Okay. Only that first slide जो है मैंने जो बोला वो उधर जाना है. Slide this one. हाँ, इसका बाद में वो आना है, वो block का जो होता है ना. Second slide. Yeah. This one should go there. चाहिए तो इसको रिपीट करो, आपको कहीं रिलेवेंट लगेगा तो, बट फर्स्ट यू कैन स्टार्ट फ्रॉम दैट. ओके ठीक है, सो दिस इज ओके. सो हितेश, थोड़ा सा जल्दी तुम्हारा रिपोर्ट एक बार दिखा दो. वेदांत शेयर कर लो, मैंने किया सेव आया रहेगा मुझे मेल पे. यू हैव सेंट इट? अच्छा एक मिनट, डेमो भी दिखाते हैं क्या आप लोग? You are planning to show demo also? Would you like to see the demo now? हाँ एक मिनट, मतलब बहुत हर स्टेप में नहीं, इनपुट में आप क्या दे रहे हो, रन होने के बाद एक परवा का एनालिसिस आपको. अच्छा आपका वो फिगर्स ही नहीं है, प्लॉट्स
वो जो पोलैरिटी का प्लॉट डाला था ना आपने रिपोर्ट में था, रिपोर्ट हमने डाला है। हाँ, इसमें एक स्लेट का होना चाहिए, दैट इटसेल्फ विल रिप्रेजेंट द पोलैरिटी का ना। यस मैम। एक एक मिनट, ये आपका जो इसमें है ना, ये जो पोस्टर में था ना, वो एक एक स्लेट में डाल दो। ये दोनों फिगर अच्छा है आपका, ये लास्ट में से दिखाया, दोनों फिगर है ना इधर। एंड व्हाट इज दिस सेंटर में जो ब्लॉक है, आपने किया या डाउनलोड किया है? मैं पोस्टर का बात बोल रही हूँ, पोस्टर है आपका इधर अवेलेबल है इजीली। वेदांत मैम, कुड यू रिपीट, द वॉइस इज इकोइंग। अच्छा, दूसरे कोई जो है वो आप इसमें रखो। पोस्टर क्या तुम्हारे पास अभी भी इजीली शेयर करने का जैसा? Yes, we have poster now. Can you show now? I will tell which to put. Those are all very representative. That should be put. Okay. Off martira. It is actually rotating, means loading. एक मिनट, मेरा पास इधर है, just I'll share एक मिनट। दिख रहा है क्या आपको? Is it visible? Yes ma'am, it is loading. Huh? Now it is loading. Yes ma'am, we can see now. आपका ये फिगर क्या है, वो जो ब्लॉक डायग्राम जो है सेंटिमेंटल एनालिसिस का? दिस यू हैव डन और डाउनलोडेड दिस वन? ये जो आपने डाला है रिजल्ट करके ऊपर ऊपर जो है ना सेंटर में, हां दैट वी हैव डन मैम, यू कैन सी ऑन द वेबसाइट, ओनली ऑन द वेबसाइट यू विल फाइंड इट। या सो दैट आल्सो यू पुट इन वन स्लाइड। फर्स्ट यू कैन स्टार्ट फ्रॉम दिस फिगर। दिस इज द ओवरऑल ब्लॉक डायग्राम, सॉरी ब्लॉक डायग्राम और फ्लो चार्ट का जैसा हो जाएगा ये, है ना? दिस इज वेरी नाइस, दिस यू पुट। ओके, एंड व्हाट इज दिस डाउन इंट्रोडक्शन का नीचे जो है ना दिस फिगर, वेदर यू हैड शोन इट लास्ट टाइम? वी कुड नॉट, वी हैड नॉट प्लॉटेड इट, वी वर जस्ट ऑन द बोर्ड। ये हां, ओके, दिस फर्स्ट दिस कैन कम, ये सेंटर में जो है ऊपर ए फिगर। ओके, मींस दिस विल गिव द ओवरऑल आईडिया ऑफ व्हाट आर ऑल रिक्वायर्ड इन सेंटीमेंट एनालिसिस ना, इज इट नॉट? उसको दो मिनट प्रॉपरली एक्सप्लेन करो वेदांत, एंड देन यू कैन, वो जो है आपका अभी थ्री ब्लॉक्स का जो ब्लॉक डायग्राम विच आई हैड आस्क्ड यू टू पुट इन फर्स्ट, दैट यू कैन पुट लेटर। मीन्स प्री प्रोसेसिंग स्टार्ट होता है ना उधर, एंड प्रॉब्लम स्टेटमेंट और व्हाट यू कैन डू, वन मोर थिंग, यू कैन बिगिनिंग में यूर प्रॉब्लम स्टेटमेंट, एक स्लाइड में प्रॉब्लम स्टेटमेंट लिखो व्हाट इज एक्सपेक्टेड, उसका बाद में ये फिगर डाल दो, दिस इज द रिजल्ट फिगर वन जो है ना, मतलब ईच परवा का ये पोलैरिटी दिखाता है ना, ये whether it is positive or negative, so there we will get an idea कि what is the expected output, okay? Okay. Then this diagram center में जो है ना वो आने दो, what are all the steps that are required उधर explain करने के बाद, so then you show the pre-processing text, और जो first slide आपका जो है टाइटल स्लाइड के बाद, उससे आप आ जाओ फिर। अभी आगे का प्रेजेंटेशन फिर वैसे ही रखो, वो थ्री स्लाइड्स का चेंज मत करो, देन एक इधर आता है आप एक्सप्लेन करने के बाद, देन फाइनली यू शुड शो एज रिजल्ट दिस प्लॉट राइट में ऊपर जो है ना फिगर, लास्ट स्लाइड सेकंड लास्ट बिफोर रेफरेंसेस वी शुड पुट कंक्लूजन का ऊपर है, कंक्लूजन का ऊपर। यस मैम, बट इन आवर स्लाइड्स बिफोर रेफरेंसेस वी शुड पुट दैट there, before references you should put, that is the result of your polarity analysis na, yes.
this is of which parva you this is okay हाँ उधर वन मिनट एक्सप्लेन कर सकते हो इसका रिजल्ट को एंड देन व्हाट आर दिस टेबल्स तो फॉर टू टेबल्स आर देयर वन इज हॉनरिफिक्स मींस हाउ इम्पोर्टेंट इज हाउ मेनी टाइम्स पीपल आर रेफरिंग टू ईच अदर बाय द फुल टाइटल इंस्टेड ऑफ जस्ट टेलिंग द नेम दे आर यूजिंग द फुल टाइटल फर्स्ट वन ऑफ देम इज दैट एंड द सेकंड दो भी आपका ही है ना रिजल्ट्स में है ना इंटरमीडिएट रिजल्ट्स है ना वो यस यस हाँ दैट यू पुट इन बिटवीन ओके और जो एक्सप्लेनेशन और अदर थिंग्स आर देयर बैग ऑफ वर्ड्स एंड ऑल चाहिए तो स्लाइड आपको टाइम में फिट हो रहा है तो ठीक है नहीं तो निकाल दो बिकॉज दिस विल स्पीक अबाउट यूर मेन कंट्रीब्यूशन आर इम्प्लीमेंटेशन का रिजल्ट दैट शुड बी देयर इन द प्रेजेंटेशन ओके ओके हाँ सो वो आ जाएगा तो फिर आई थिंक इन दैट सेंस दिस आप देख के एक दो स्लाइड उधर चाहिए तो निकालो कनेक्टिंग स्लाइड्स आपका जो रहेगा चाहिए तो निकालो बट इसमें जो फिगर्स है दोस आर वेरी इंपॉर्टेंट दैट शुड कम ओके ओके आई थिंक प्रेजेंटेशन पार्ट इज क्लियर इफ now you can connect and show this hitesh ka kitna baje 9:34 pe hitesh ka ek hai idhar are you talking of that hitesh yes ma'am the latest report has been updated ma'am actually the chapter you told na actually I have wiped out the chapter ha I found two chapters actually in the below the literature review only that part was merged But okay. the it, I included that in paragraph format. That's why you were not able to recognize it. Now Achha. I have done it again as it was earlier. Now content में तो ठीक लग रहा है अभी, लेकिन basic terms and definition ऐसा नहीं है. उसका chapter का heading you make it as sentiment analysis. Okay? Chapter 3's heading should be sentiment analysis. Okay. एंड उसमें स्टेमिंग एंड लिमिटाइजेशन स्टेमिंग इसको इतना सारा नंबरिंग नहीं देना है 3.1 3.2 ऐसा नहीं है उसमें लेट मी सी द कंटेंट ऑफ दैट इसमें ना लिटरेचर सर्वे में एक भी कहीं भी पेपर नाम नहीं है हितेश मैंने दे बोला ना तुम्हें This is not at all the way literature survey should be changed later. I had sent my literature survey ka ek sample paper bhi bheja tha. Yehi thread mein hoga main isme. Isme references aa gaya hai. Dekho cut karo ye kya hai references kya hai beech mein. Aap logo ne append kiya hai last time ka kuch to. लिटरेचर रिव्यू में रेफरेंसेस पुट करने गए थे ना नहीं आपने? नहीं आता है वैसा नहीं है आई हैव सेंट वन लिटरेचर सर्वे का डॉक्यूमेंट आपको वो रेफर करो मतलब ऐसा होना चाहिए कि फॉर एग्जांपल दिस पर्सन व्हिच एवर पर्सन ए बी इन दिस ईयर दे हैव डन वर्क इन दिस वे ऐसा होना चाहिए लिटरेचर सर्वे ओके मैम हां दैट यू हैव टू चेंज दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल लिटरेचर सर्वे उन दोनों में किसी को लिटरेचर सर्वे चेंज करने के लिए बोलो चैप्टर थ्री तुम करो फर्स्ट वी लुक इनटू डिफरेंट टर्म्स ऐसा नहीं है चैप्टर थ्री में फर्स्ट सेंटीमेंट एनालिसिस इन्वॉल्व्स क्या क्या है स्टेप्स दैट यू टेल एंड देन 1 2 3 निकाल दो इसमें 3.1 3.2 ऐसा नहीं होना चाहिए बेसिक स्टेप्स इन्वॉल्व्ड इन दिस सेंटीमेंट एनालिसिस ऐसा करके इसका 3.1 हर एक के लिए ऐसा मत करो हर एक सब इधर ही कॉलन डाल के उसका पैराग्राफ में ओके स्टेमिंग डाल उसका नंबरिंग करने का जरूरत नहीं छोटा छोटा है ना ओके मैम आर यू कैन मेक इट एज एबीसी इफ यू वांट द बेसिक स्टेप्स फर्स्ट यू एक्सप्लेन व्हाट इज सेंटीमेंट एनालिसिस हाउ यू डू वन पैराग्राफ में छोटा सा 3-4 लाइंस का पैराग्राफ में एंड देन द स्टेप्स इन्वॉल्वड इन सेंटीमेंट एनालिसिस टर्म्स नहीं एंड दो स्टेप्स शुड कम इन ऑर्डर द ऑर्डर यू डू ओके समझ रहे हैं मैम आई विल बी प्रेफरिंग द यू टोल्ड नो इन द पैराग्राफ फॉर्म इज पुटिंग द कोलन एंड द डेफिनेशन इज यस यस फ्रंट ऑफ देम ओनली
So row, but that should come in the order in the way you do. As if block diagram पर explain कर रहे हो वैसा होना चाहिए. Okay, okay. Yes. और उसका पहले ना वो आपका रिपोर्ट में इसमें पोस्टर में जो है ये डायग्राम भी आना चाहिए. ओके मैम, द ब्लॉक डायग्राम ये नहीं नहीं ये पोस्टर में जो फर्स्ट फिगर है ना ऊपर सेंटर में आपका वेबसाइट में जो है बताया आपने वो आना चाहिए इधर. सेंटीमेंट एनालिसिस का फर्स्ट दैट विल फर्स्ट सेंटीमेंट एनालिसिस के बारे में 3-4 लाइन लिखो कैसा करते हैं वो फिगर डालो बाद में इधर एक-एक उसका एक्सप्लेन करने का जैसा एक करो. ओके दिस ऑल होने के बाद फिर चैप्टर 4 क्या है इंप्लीमेंटेशन डिटेल्स. ओके बहुत बड़ा ये हो गया पैराग्राफ हो गया पैराग्राफ को ब्रेक करना है आपको. You can do one thing, either implementation details में वो डालो आप वो फ्लो चार्ट का बदले में वो है ना वो फिगर आपका इधर डालो previous chapter में. Are you getting? You are talking about that frequency plot? ये जो वेदांत are you getting वो आपका वेबसाइट में है करके आपने बोला ना पहले पोस्टर में only that figure you had put in poster that figure I am talking about. Uska naam kya hai? I can't read it. Very chota font. Workflow for performing sentiment analysis of Mahabharata figure 2 note down karo Hitesh note down karo figure 2 workflow for performing sentiment analysis this should come in chapter 4 first. baad mein uska har ek block ko explain karo usme jo bhi hai. So ma'am, in that what to say, the definitions, no, the where I have written the basic terms and all. So there I don't have to put this block diagram, no? No, uska badle mein idhar dalna better hai. That is, see this this block diagram is explaining your implementation, na, mainly. Yeah, ma'am. So that let it come in fourth chapter. रखो ओनली चैप्टर हेडिंग सेंटर में रखो दिस आई डोंट वांट टू गो इनटू डेप्थ मेनली. हाँ इसका जो है ना ऐसा इज महाभारत कंपैरिजन विद अदर संस्कृत टेक्स्ट दिस शुड कम इन द इंट्रोडक्शन हितेश ये जो है ना ये पूरा टेक्स्ट इंट्रोडक्शन में आना चाहिए मतलब चैलेंजेस एंड दिस दोस आर द चैलेंजेस इन दिस क्लास ये इंट्रोडक्शन में आना चाहिए ये फिगर भी ये टेबल भी ये पूरा ये चैलेंजेस का सेक्शन पूरा उधर डाल दो. ओके Ma'am, in the introduction part, we have problem statement, then methodology, and the objective. So we have to put this, no? Yeah, challenges will be the next section in that. Okay, ma'am. Challenges either cut karke introduction mein dalo. Chalega. Okay. And then this chapter 6 is programming. You are showing pura program hai na, pura. उसका चैप्टर 6 नहीं है रेफरेंस के बाद आप अपेंडिक्स करके प्रोग्राम आपका क्या कोड और प्रोग्राम ऐसा लिखना है प्रोग्रामिंग टर्म नहीं. चैप्टर 7 रिजल्ट्स जो है वो पहले आना है दिस पार्ट यू टेक इट आउट आर यू नोटिंग इट डाउन हितेश. प्रोग्राम जो है ना प्रोग्राम जो है निकाल के अपेंडिक्स में डालना है. Okay, ma'am. Should be an appendix. Yeah. Huh? This should not come as a chapter. It should be there, but in appendix. Okay. Chapter 7 results. Results and discussion. Aisa karo. Results and discussion. Results and discussion. Uska title not only the results. It should be results and discussion. And two-dimensional plot of Mahabharata with facts and opinions. Hey, figure ko thoda explain karo. One
थ्री फोर सेंटेंसेस को उसका बारे में क्या है वो तो तुम्हें लिखना है, समझा? या एंड देन दिस आल्सो आफ्टर दैट दिस इज बैग ऑफ वर्ड्स और व्हाट एवर यू आर टेलिंग, फिगर टू का कैप्शन ये है और उसका बारे में भी तीन चार सेंटेंसेस आना चाहिए. ओके एंड एटलीस्ट आदि पर्वा का जो फर्स्ट फिगर है ये रिजल्ट का सेंटिमेंट एनालिसिस ऑफ आदि पर्वा महाभारत विच यू आर राइटिंग उसका बारे में व्हाट मतलब पीक्स आर रिप्रेजेंटिंग व्हाट, वैलीज आर रिप्रेजेंटिंग व्हाट, एक दो एग्जांपल्स देना है. आदि पर्वा का और सभा पर्वा का एटलीस्ट दो का ऐसा करो. सभी का सभी पर्व का इधर डाला है क्या आप लोगों ने? अगर हो सकेगा तो दो दो इंस्टेंसेस का एग्जांपल्स वेयर द पीक्स आर कमिंग एंड वेयर द वैलीज आर कमिंग एटलीस्ट टू इंस्टेंसेस इन दैट दैट यू कैन मेंशन. This part, then I think if it needs time, for the time being, ऐसा रखिए कल presentation का बात करके मैं madam से मिलती हूँ. Just presentation का बाद में within 3 o'clock you can send so that before she puts marks it should go. Are you understanding? Yes. So each plot का नीचे उसका बारे में कहाँ कहाँ valleys और कहाँ कहाँ peaks आ रहे हैं थोड़ा सा दो दो examples देना है आपको. क्या तो फिर एक काम करो आप ना दो परवा का रखो बाकी सब फिगर्स निकाल दो ऑल द प्लॉट्स ना सभी परवा का एक ही साथ है ना एट ए ग्लैंस करके जो है ना ऑल 18 परवास का है ना. हेलो यस मैम वी आर लिसनिंग. हाँ नहीं व्हाट इज दिस एट ए ग्लांस जो है सेम फिगर्स ना. यस मैम ऑल 18 पर्वास. देन एक काम करो आप इतना सभी एक एक फिगर मत दिखाओ फर्स्ट टू विच एवर पर्वा का आप डालना चाहते हो वो आदि पर्वा का एंड देन वन आर टू मैक्सिमम 3 परवास का आप उधर डाल के बाकी सब निकाल दो ओनली एट ए ग्लांस जो है वो रहने दो वो 3 परवास ना 3 एग्जांपल्स दे दो तुम कौन सा इंस्टेंस में पीक में गया है कौन सा इंस्टेंस में वैली में गया है. गेटिंग इट? आर यू गेटिंग इट? या चैप्टर 8 जो है कंक्लूजन है. ओके फ्यूचर वर्क भी लिखा है या नहीं? हाँ ओके उसको चैप्टर 9 नहीं करने का चैप्टर 8 ही कंक्लूजन एंड फ्यूचर वर्क. Okay. So we have to make it as a separate section, not as a chapter. Yeah, yeah, yeah. Under chapter 8, conclusion and future work. वो दोनों एक-एक section में आएगा. Okay. इसको references को chapter 10 ऐसा नहीं बोलते वो निकाल दो. That is only references. Plural है references. Ma'am, for the appendix, as you were telling, appendix, we have not made a separate chapter. So we have to put as a section at end end or what? At the end, you should write it as either be chapter 11, nikal do aap. 11, aisa nahi hai. At the end, you are writing instead of chapter, you make it as appendix aisa likho. Uska niche code o likh do. Huh? Okay ma'am. Appendix should start in a separate page. Okay. Mm-hmm. Okay ma'am. If okay. Any doubt, I will be texting you. Yeah. In WhatsApp, main aap kar do. Main subah dekhe, I will answer. Okay. Yeah, okay. All the best. All of you present properly. प्लान द ऑर्डर एंड कौन कौन क्या बताना है पहले ही डिसाइड करो एंड देन अच्छा सा प्रेजेंट करो सब लोग. ऑल द बेस्ट. यस मैम. टू ऑल थैंक यू. यस मैम. थैंक यू मैम. ओके स्टूडेंट्स बाय गुड नाइट. मेक सम चेंजेस प्रॉपरली अच्छा सा रेस्ट लेके सुबह फ्रेश उठना है आपको. ओके.
खत्म कर दो ये. ओके बाय. हेलो माइक टेस्टिंग 1 2 3. हेलो हेलो हेलो. वे सुनो अभी काम डिवाइड कर देते हैं. गीतेश मैं तेरे साथ आ जाता हूँ ब्लैक बोर्ड एडिट करने में. आई थिंक पीपीटी इसको दे देते वेदांत को. विनोद अनम्यूट कर. बोल भाई. विनोद अनम्यूट कर. हाँ अरे विनोद तू वर्ड टू वर्ड एक्सटेंड मत करते जा रहे वो बहुत लंबा हो जाता. विनोद बाजू में तेरे के पेरेंट्स बैठा था क्या? क्यों क्या हुआ? मेरे को बहुत मजा आया. राधे मूवी से अच्छा पिक्चर था ये. पसीना कह रहेगा तेरे को. अरे जोर से बोल थोड़ा. क्या हुआ? अरे तेरे को पसीना आया रहेगा. नहीं कुछ नहीं आया. खाना हजम हो गया रहेगा तेरा. अभी भी आवाज आ रहा है. हाँ बाजू से आ रहे थे. ग्रुप में मैसेज करता पता. लेकिन सही था ये रिकॉर्डिंग है ना. रिकॉर्डिंग इसको वायरल करते हैं ग्रुप में. इसका फोन वाइब्रेट हो रहा है. वायरल मत कर. बता ले. इन शॉर्ट्स व्हाट्सएप पे सेंड शेयर करे ऐसे. अरे सुनो ये पीपीटी है ना वेदांत. तो क्या बोल रहा था मैं. पीपीटी एक बार जो है उसको अरेंज कर. तब तक मैं रिपोर्ट बनाता हूँ अभी फिर से. और वो पोस्टर जो है ना वो ड्राइव पे है ना पोस्टर. तो हाँ पोस्टर तू वेबसाइट पे जा ना उधर से सेव कर. सेव ड्राइव पे भी है. हाँ चलेगा. मैं ड्राइव से फिर वो कॉपी पेस्ट करके फिर से वो करता हूँ. और ये रेफरेंसेस का क्या बोली थी मैम मेरे को एक बार बोलना. वो लिटरेचर में नहीं रखना ना रेफरेंसेस. नहीं रेफरेंसेस लास्ट में ऐड कर दे जो नए है ना रेफरेंसेस. वो मेरे को आज दोपहर में बोलती है कि रेफरेंसेस है ही नहीं तुम्हारा लिटरेचर रिव्यू में उधर ही डालो. अरे बदी रहे. चलो कोई नहीं अपन ये करते हैं. डेटा क्लीनिंग टोकनायझेशन आणि काय ऑर्गनायझेशन त्याच्यानंतर डायरेक्ट हे होता का वर्ड क्लाउड आणि ग्राफ. हे ठरव उद्या ऑर्डर कोण कशी पहिले कोण जाईल. पहिले पहिले मी जातो. मेरे को इंट्रोडक्शन अच्छे से समजता है. लास्ट वाला विनोद को रहने दे. बीच का जो ये है ना अपना ग्राफ का जो फ्रीक्वेंसी ये जो होता है इमोशन जो ये हेलो ग्राफ जो है ना अपना वो पीक. हेलो हाँ बोलना भाई. हाँ वो zigzag वाला जो वेव है ना पीक्स और डाउन को सर वो वाला पार्ट स्पेसिफिकली वेदांत उस पे तू जा. बिकॉज़ उसमें मैं देखा हूँ हमेशा तू बोलता है ना तो सामने वाला क्वेश्चन नहीं करता वो कन्विंस हो जाता है भले उसको पता भी नहीं हो राइट है रॉन्ग है तू क्या बोल रहे. तू इतना कॉन्फिडेंटली उस चीज को बोल देते. वो क्या बोलते अपना स्लाइड्स जो प्रीवियस सेम का जो था ना उसका थोड़ा इनिशियल रखना था कि मैम को भी समझेगा अच्छा इधर तक था इससे आगे हो रहा है. ठीक है. तो हाँ पीपीटी में अपन कनेक्ट कर सकते तब तक मैं डॉक्यूमेंट बनाता हूँ. और क्या पीपीटी हो गया डॉक्यूमेंट हो गया और एक्सप्लेनेशन वाला पार्ट रात को ही तू एक बार ये कर देना. मतलब किसको कितना कितना स्लाइड्स लेना है. मतलब अभी कितना 15-20 स्लाइड रहेगा ना तो तो ताकि स्लाइड्स तो उतना दे देगा तो हम लोग उसी हिसाब से प्रिपेयर कर सकते हैं. हम लोग को 3 मिनट तक उन स्लाइड्स को एक्सप्लेन करना है उसी हिसाब से. ठीक है बताता हूँ मैं कौन को कौन सा स्लाइड करेगा. अच्छा आणि वेदांत तो ब्लॉक डायग्राम आपल्याला कंप्लीट दाखवायचा आहे ना सुरुवातीपासून लास्टला काय केलं आपण.
16 दिवस म्हणजे डेटा क्लिनिंग वगैरे ते केलं आणि लास्टला एकदम ते ग्राफ वगैरे प्लॉट केलं, वर्ड क्लाउड प्लॉट केलं. ठीक आहे, मग ते पीपीटी मध्ये दाखवावं लागेल तुला. चालेल, एक्सप्लेन करेल रे बाबा. पण माझा तो वर्ड क्लाउडचा पार्ट आहे ना, मग सुरुवातीला कोण असेल तर त्याच्यावर येणार. वर्ड क्लाउड इसके बाद आता है ना वो अपना फ्रीक्वेंसी के बाद. हाँ वही फ्रीक्वेंसी के बाद आता है. तो बिकॉज वो तेरा जो थर्ड ब्लॉक है वो एक्सट्रैक्शन पूरा जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स है वो निकालने के बाद उसमें अपन वो वर्ड क्लाउड में इम्पोर्टेंट वर्ड सब डालते हैं, जिसका फ्रीक्वेंसी ज्यादा है जो इम्पोर्टेंट वर्ड है वही है उसमें. तो तू वो स्लाइड्स जो ऑर्डर में रख तो समझ जाएगा कि इसके बाद क्या है, वो कंफ्यूजन नहीं होगा. पर वो ब्लॉक डायग्राम आधा अधूरा रह गया ना, मैम बोली थी ना वो उसको कंप्लीट कर दो. मैं तुम्हें तुम्हारे पेज नंबर के साथ पीपीटी भेज दूंगा. चलेगा चलेगा, एक घंटा भी बंद करते हैं. और सुना पीपीटी में और क्या क्या चेंजेस करने मैं करूंगा ना, करके तुमको भेजता हूँ, पेज नंबर बताऊंगा, उतना पढ़ो. हाँ बट मैम ने बोला था वो याद है ना सब. मैं भेजता हूँ पीपीटी, कुछ और होगा तो बता देना मुझे. एक तो फर्स्ट पार्ट वो ब्लॉक डायग्राम कंप्लीट करके दिखाना है. ये रिकॉर्डिंग रेफर करना, ये तो रिकॉर्डिंग तरंग तूने चालू किया था ना? नहीं नहीं, इसने किया था, वेदांत ने. वेदांत ने किया था ना? हाँ तो ओपन नहीं, क्योंकि हाँ चल वो मैम करते तो तभी रिक्वेस्ट एक्सेस करना पड़ता, वेदांत का तो ओपन ही रहेगा. ठीक, मैंने नोट करके तो लिया हूँ इसका क्या बोलते है रिपोर्ट के लिए कुछ इम्पोर्टेंट. मैं फिर भी ग्रुप पे मैसेज करूंगा बी प्रोजेक्ट वाले में. अगर मैम अगर ऑनलाइन नहीं रही तो तुम ऑनलाइन रहो, तुम लोग को पता होगा, तुम लोग मैसेज कर देना कि क्या है करके. ठीक है, और इसमें क्या पीपीटी में ये नहीं था ना वो फ्रीक्वेंसी वे प्लॉट ग्राफ वो लगाना है उधर? हाँ वो ऐड करना है फ्रीक्वेंसी पीपीटी में. ये वो 108 का अपन ने सब हटाया है ना, इसके कारण से मगजमारी हुआ है. हाँ तो वही ना, बटर में चाहिए और ये भी चाहिए, वैसा कम स्लाइड चाहिए, फिर ये मिसिंग है. दूसरे ग्रुप को भी वही हुआ था, स्लाइड सब कम करने बोला. मैं बोला हम लोग का 100 के ऊपर गया, तो वो बोले हम लोग को ऐसा करेगा हम लोग मार डालेंगे हमारे मेंटर. मेरे को लगा भाई अपना बहुत ज्यादा है, मैं बोला रहेगा विनुता बताएगी फिर. और वैसे भी कल 10:30 बजे है ना, तो हो जाएगा उसे. भाई 10:30 बजे है ऐसे ही लगता है सुबह, मेरे को पता है कितना प्रॉब्लम होता है उठने में. 12 घंटे में है ऐसा सोच, 10:30 बजे ऐसा मत सोच, 12 घंटे में हम अभी देने दे रहे होंगे ऐसा सोच. वही जो भी है फटाफट निपटा देंगे. निपटा क्या देंगे वो मैम. और ए भाई अपने को अलग था, मतलब आज का जिनका था ना उनको अलग टीचर था पता है, एक्सटर्नल. हाँ एक्सटर्नल उनको सर था कोई, तो मैं मतलब प्रीवियस सेम में उनको जो था ना, प्रीवियस सेम में भी उनको अलग था, अपने को अलग है. हमको था कोई एक्सटर्नल लास्ट टाइम, कौन था? मैम थी, मैम मैम थी कोई. हाँ तो श्वेता को मैं आज पूछा तो उनको सर था, प्रीवियस सेम में जो था वही ये सेम में था वो. अच्छा, मतलब प्रीवियस सेम. हाँ पूरा वो रिपोर्ट जो है ना अपना रिपोर्ट मैम भेजेगी अभी उसको, मैम को आगे वो पूरा रिपोर्ट स्टडी करती है, वो समझती है, फिर उसी हिसाब से वो प्रोजेक्ट सुनती है. अच्छा हाँ मतलब रिलेट कर सकती है, फिर वो अपने को क्वेश्चन पूछती है उसी हिसाब से. वो श्वेता श्वेता इन लोग का हुआ ना, तो उन लोगों ने रिपोर्ट में एक कॉम्पोनेंट डाला था रिले भी यूज हुआ, और उन्होंने प्रोजेक्ट में किधर भी रिले यूज नहीं किया. तुमको पूछा तुम्हारा रिले किधर है प्रोजेक्ट में, ऐसा पकड़ा. मैं इसे बोल रहा हूँ कि अपना रिपोर्ट आगे जाके वो लोग स्टडी कर दे पूरा, फिर कल वो लोग आते हैं. अच्छा, और वीडियो चालू रखना है क्या मीट पे कल का? हाँ कल तो वो टीचर्स लोग ही चालू करेंगे. उमा उमा मैम रहेंगे, वो कल्पना मैम रहेगी. हाँ बट अपने को भी रखना है क्या वीडियो ऑन? अपने को ना, अरे वो हाँ बताएंगे, रख देंगे थोड़े टाइम के लिए. मेरा मोबाइल डेटा पे रहता है, मेरा ज्यादा जाएगा, मैं जितने पार्ट के लिए एक्सप्लेन करूंगा तभी ऑन रख. ये मुझे याद करो, अभी सेकंड स्लाइड में वो डाला वो वर्क फ्लो, तो अभी उसके बाद प्री प्रोसेस टेक्स्ट, उसके बाद TF IDF. वो ग्रुप पे लिखते जाए, बुक में लिखते जा. मैं ऐसे ही मैं बुक में लिखते गया, मेरे को याद नहीं रहता इसीलिए. हो गया ना अभी, और कोई बचा? ऑर्डर थोड़ा सा बराबर रखना है ना. अरे भाई हाँ ऑर्डर बराबर रहा भाई, समझता नहीं किधर से किधर जम पाया. विनोद का बहुत मजा. विनोद करना अनम्यूट. हाय बात, कैसा स्वाद रहा, कैसी लगी, आ गया स्वाद?
क्या? अरे मीम है रे, स्टैंड अप कॉमेडियन का मीम है। और भाई कैसी लगी, आ गए इस बार? अच्छा भाई देख ना, बोलो ये कब का पार्ट है? आज एक आर्टिकल देखा क्या? हाँ, ये एक कंपनी, एक कंपनी में उनका उन्होंने मीमर्स को हायर किया है। सुन ना, मीमर्स को हायर किया है, सैलरी कितना दे रहे पता है? 87 लाख। वाह कसम, मीम बनाने के लिए सोचा भाई अभी। हाँ, कुछ दिनों पहले गवर्नमेंट का जो ऑफिशियल इंस्टाग्राम का हैंडल है ना, उस पे भी आया था कि ये मीमर के लिए, मतलब देखेगा तो उनके आजकल उनको जो उनका कंटेंट रहता है पूरा मीम की तरह से वो लोग पूरा बनाने, वैक्सीन का भी ये लोग दे रहे थे वो डॉगी वाला, उसके थ्रू ये लोग बता रहे थे लोगों को कितना पावरफुल बनोगे तुम लोग। आजकल मीमर्स का ये क्या बोलते हैं, डिमांड बहुत ज्यादा है। बढ़िया। अच्छा वेदांत, एक डाउट होता हमारा, ते बैग ऑफ वर्ड्स आणि बैग ऑफ एन ग्राम्स है ना, ते वर्ड क्लाउड साठी असतात ना की दुसरे आहेत काही? बैग ऑफ वर्ड्स वर्ड क्लाउड साठी आहे, बैग ऑफ एन ग्राम्स नव्हे। अच्छा एन ग्राम्स ते कशासाठी आहे? ते याच्यासाठी आहे का, ग्राफ साठी? ते ऑर्डर, ऑर्डर वर्ड्स मधले ऑर्डर प्रिझर्व करायला की तरंग टाइप केल्यानंतर पुढे आगळे यायला पाहिजे। अच्छा पण ते याच्यासाठीच आहे का, वर्ड क्लाउड साठी की ते दुसरं काहीतरी आहे? नाही, ते वर्ड क्लाउड साठी नाही, ते सेंटिमेंट अनालिसिस साठी। ठीक आहे ठीक आहे। और अपना डाउट्स क्लियर कर दो यार, अभी अभी टाइम है, जल्दी करो। वे तरंग, तू पीपीटी एक बार बना दे ना फाइनल, तो हम लोग को पता चल जाएगा ना हमारा कंटेंट क्या है, तो उसमें जो भी डाउट रहेगा भर भर के वो एक बार अपन सुबह जो एक बार ऐसी नॉर्मल कॉल पे कॉन्फ्रेंस पे और टीम्स के इस पे सब जो भी डाउट्स क्लियर कर लेना 5-10 मिनट। कोण से? पप्पा बसणार आहे अजून? पप्पा बसणार आहे? डॉक्यूमेंट एडिट कर रहे, तू पीपीटी पे आ। जेवण झालं का सगळ्यांचं? जेवण झालं रे, मेरा 7:30 बजे हो गया। क्या बात है। यस ठीक है, चल इथे एडिट करते अभी। हाँ ठीक है ठीक है, चलो चलो लीव कर देते अभी। चलो। Good.